ଓଡ଼ିଶାର ବିଜେଡ଼ି ସରକାର ପ୍ରତିଦିନ ମାଆକୁ ସମ୍ମାନର କଥା, ମାଆକୁ ସମ୍ମାନର ଡିଣ୍ଡିମ ପିଟୁଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଏବେ ଯେଉଁ ସଜ ପ୍ରକାଶିତ NCRB ନ୍ୟାସନାଲ କ୍ରାଇମ୍ ରେକର୍ଡ଼ସ ବ୍ୟୁରୋର ରିପୋର୍ଟ ବାହାରିଛି, ସେ ରିପୋର୍ଟ ସ୍ପଷ୍ଟ କରୁଛି ଯେ କେବଳ କଥାରେ କାମରେ ଏମାନେ ମାଆକୁ ସମ୍ମାନ କରନ୍ତି ନାହିଁ। ବାରମ୍ବାର ନିର୍ବାଚନ ଆସିଲା ବେଳେ ନିର୍ବାଚନୀ ଧୂଆଁମାଣ ଏବଂ ମହିଳା ସଶକ୍ତିକରଣର କଥା, ମହିଳାଙ୍କୁ ସମ୍ମାନ ସୁରକ୍ଷା ଦେବାର କଥା, ନ୍ୟାୟର କଥା କେବଳ ମୌଖିକ ଭାବରେ କୁହନ୍ତି ଆଉ ଭୋଟ ହାତାନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବିକ କଥା ହେଲା ଯେ ମହିଳାମାନେ ଓଡ଼ିଶାରେ ସବୁଠୁ ଅଧିକା ଉପେକ୍ଷିତ ଅଛନ୍ତି, ପ୍ରତ୍ୟାଖ୍ୟାତ ଅଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ଉପରେ ସର୍ବାଧିକ ଅପରାଧ ହେଉଛି ଯୌନ ନିର୍ଯାତନା ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ଯୌତୁକ ଜନିତ ନିର୍ଯାତନା, ଦୁଷ୍କର୍ମ, ହତ୍ୟା, ଅପହରଣ, ଆସିଡ୍ ଆଟାକ୍, ସାଇବର କ୍ରାଇମ୍, ଛୋଟ ଛୋଟ କୁନି ପିଲା ନାବାଳିକାଙ୍କ ଉପରେ ଅତ୍ୟାଚାର, ଇଏ ସବୁରେ ଓଡ଼ିଶା ଏବେ ଆଗ ଧାଡ଼ିରେ ରହିଛି। ଓଡ଼ିଶା ଗୋଟେ ଶାନ୍ତିପ୍ରିୟ ରାଜ୍ୟ ବୋଲି ଆମେ ଜାଣିଥିଲୁ, କିନ୍ତୁ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ ଲଗାତାର ମହିଳାଙ୍କ ଉପରେ ହେଉଥିବା ନିର୍ଯାତନାରେ ଶୀର୍ଷ ସ୍ଥାନରେ ରହିଛି, ଆଉ ଦୀର୍ଘ ଦିନ ଧରିକି ଏଇଠି ରାଜୁତି କରୁଥିବା ସରକାର ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଏସବୁ ମାମଲାରେ ଚୁପ୍ ରହୁଛନ୍ତି, ଆମେ ମାନିବାକୁ ବାଧ୍ୟ ହେଉଛୁ ଯେ ଇଏ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପ୍ରୋତ୍ସାହନରେ ଅପରାଧ ବଢ଼ିଛି। ଷ୍ଟେଟ୍ ସ୍ପନ୍ସର୍ଡ ଟେରୋରିଜମ୍ କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ ନାହିଁ। ଆମେ ଦେଖିବା ଏବେ ସର୍ବାଧିକ ମହିଳାଙ୍କ ଉପରେ ହେଉଥିବା ଅତ୍ୟାଚାରରେ ଦେଶରେ 2 ନମ୍ବର ସ୍ଥାନରେ ଅଛି। ଏଭଳି ଗୋଟେ ଡୁବିଏସ୍ ଡିଷ୍ଟିଙ୍କସନ୍ ଓଡ଼ିଶା ପାଇଛି। ଓଡ଼ିଶାରେ କନଭିକ୍ସନ୍ ରେଟ୍, ଦୋଷୀଙ୍କୁ ଦୋଷୀ ସାବ୍ୟସ୍ତ କରିବାର ରେଟ୍ ହାର ବହୁତ କମ୍ ଅଛି, 9% ମାତ୍ର ଅଛି, ଯାହାଫଳରେ ଦୋଷୀ ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ପାଉଛନ୍ତି। ଯେତେବେଳେ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ଉପରେ ଦୁଷ୍କର୍ମ ହେଉଛି ସେମାନେ ଯାଉଛନ୍ତି ଥାନାକୁ, FIR ବି ଦର୍ଜ ହେଉନାହିଁ। ପୋଲିସ ତାଙ୍କ ଉପରେ ଆହୁରି ଦୁଗ୍ନା ଅତ୍ୟାଚାର କରୁଛି। ପୋଲିସ FIR ରଖୁ କି ନ ରଖୁ, ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଯିଏ ପୀଡ଼ିତା ତାଙ୍କୁ ବାରମ୍ବାର ହଇରାଣ କରୁଛି, ବାରମ୍ବାର ଥାନାକୁ ଦୌଡ଼ାଉଛି। ଏମିତି ବି ଘଟଣା ଆସୁଛି ଯେ ଥାନା ବାବୁ କହୁଛନ୍ତି ଶାରୀରିକ ସମ୍ପର୍କ ରଖିଲେ ତାଙ୍କୁ ପୀଡ଼ିତାଙ୍କୁ ନ୍ୟାୟ ଦେଇପାରିବେ, ନହେଲେ ଦେବେ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଥରେ ତ ପୀଡ଼ିତା ଆକ୍ରମଣର ଶିକାର ହୋଇଛନ୍ତି, ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଥାନାରେ ମଧ୍ୟ ଆକ୍ରମଣର ଶିକାର ହେଉଛନ୍ତି। ଆଉ ପୋଲିସର ଯେଉଁ ଭୂମିକା ରହୁଛି ଅପରାଧୀଙ୍କୁ ଘଣ୍ଟ ଘୋଡ଼େଇବାରେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟଜନକ। ଅଧିକାଂଶ ସମୟରେ ଯେଉଁମାନେ ଅପରାଧୀ ସେମାନେ ଶାସକ ଦଳର ସଦସ୍ୟ ବା ଶାସକ ଦଳର ସମର୍ଥକ ବା ଶାସକ ଦଳର ଛତ୍ରଛାୟାରେ ସିଧା ଯାଇକି ପହଞ୍ଚୁଛନ୍ତି ଅପରାଧ କଲାପରେ, ଏବଂ ବିଜୁ ଜନତା ଦଳର ବିଧାୟକ ସାଂସଦ ମନ୍ତ୍ରୀମାନେ ଚାପ ପକେଇକିରି ତାଙ୍କୁ ମୁକୁଳି ଯିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି, ଯାହାଫଳରେ ଦୋଷୀ ଦଣ୍ଡ ପାଉନାହିଁ, ଦୋଷୀର ସାହସ ବଢ଼ୁଛି ଏବଂ ପୀଡ଼ିତାଙ୍କର ମନୋବଳ ଦିନକୁ ଦିନ କମୁଛି, ଆଉ ପୀଡ଼ିତା ନ୍ୟାୟ ମଧ୍ୟ ପାଉନାହାନ୍ତି। କଳାହାଣ୍ଡିର ସିନାପାଲିର ଗୋଟେ ଘଟଣା ଆପଣମାନେ ସବୁ ଜାଣିଥିବେ, ଯେଉଁଠି ସରପଞ୍ଚ ବାବୁ ଜଣେ ମହିଳାଙ୍କୁ କହିଲେ ଶାରୀରିକ ସମ୍ପର୍କ ରଖିଲେ ତାଙ୍କୁ ଘର ମିଳିବ, ଏ କଥା FIR ଦେଲା ବେଳକୁ ଥାନା ବାବୁ ନେଲେ ନାହିଁ। ବହୁତ କଷ୍ଟରେ ଚାପ ପକେଇକିରି ଯେତେବେଳେ FIR ରଖାଗଲା, ସରପଞ୍ଚକୁ ଗିରଫ କରାଗଲା, ସେତେବେଳେ ଶାସକ ଦଳର ଲୋକମାନେ ଯାଇକିରି ସେଠି ଆନ୍ଦୋଳନ କରିକିରି ସରପଞ୍ଚ ବାବୁଙ୍କୁ ଖସେଇ ଆଣିଲେ। ଏଥିରେ ଦୋଷୀଙ୍କର ମନୋବଳ ବଢ଼ୁଛି, ଅପରାଧୀଙ୍କର ମନୋବଳ ବଢ଼ୁଛି, ନା ଯିଏ ପୀଡ଼ିତା ତାଙ୍କ ମନୋବଳ ବଢ଼ୁଛି? ଏ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ରାଜ୍ୟ ସରକାର ରଖିବା ଉଚିତ। ଯଦି ଆମେ ଓଡ଼ିଶାରେ ହେଉଥିବା ଅପରାଧର ସଂଖ୍ୟା ଦେଖିବା, ଅତ୍ୟନ୍ତ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଜନକ, ଦୁଃଖଦାୟକ। ଆଉ ଓଡ଼ିଶା ଭଳି ରାଜ୍ୟରେ ମହିଳାଙ୍କୁ ଯେଉଁଠି ପୂଜା କରାଯାଏ ସେଠି ବିଜୁ ଜନତା ଦଳ ଶାସନରେ ମହିଳାଙ୍କୁ ବସ୍ତୁ ଭଳିଆ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁକି ଲୋକଙ୍କ ମନରେ ଏଇ ଯେଉଁ ମାନସିକତାକୁ କିଏ ପୁରେଇଛି ଏଇଟା ଲୋକେ ଚିନ୍ତା କରିବା କଥା। 2020ରେ 1.21 ଲକ୍ଷ
अपराधिक मामला रुजु होता बेले 2020 रे 1.34 लाख अपराधिक मामला रुजु होती। ठीक से भली भावे ओडिशा रे लक्षे पिछा 113 जन महिला उपरे विभिन्न प्रकार आक्रमण होइछि एवं देशरे सर्वाधिक जदि देखिबा बे ओडिशा एवं पश्चिम बंग एई दुईटी राज्य जोटा तो निजे आमे ओडिया लोक होइतिबा हेतु आमे जानिचे ओडिशा महिलांक पाई केते सुरक्षित थिला गोटे समय रे, किंतु आजिका दिन रे ओडिशा एवं पश्चिम बंग उभय संगे कंपिटिशन करुचंती किए महिलांक पाई बेसी असुरक्षित। जदि आमे गणदुष्कर्म देखिबा ताले गणदुष्कर्मर संख्या गत वर्ष मात्र 3 थिला, किंतु ए वर्ष बढ़िकिरी 20 को जाइछि, 20 टी गणदुष्कर्म होइछि। से भली भाबरे 3775 महिलांकर अपहरण होइछि एवं क्राइम रेट ओडिशार क्राइम रेट जोटा होछि 55.8 एबे नेशनल एवरेज रो 4 गुणा हलानी, जोटा राष्ट्रीय हारर 4 गुणा हलानी। कुनी कुनी पिलांक उपरे होउथुबा दुष्कर्म अत्याचार दिनकु दिन बढ़ी बढ़ी चलीची। परी कथा आमे आपणक आगरे लंबा समय तक कही आसीचु, परी सह गत 5 वर्षरे 27,000 शिशु निखोज हबा कथा नेकिरी आमे लंबा आंदोलन भारतीय जनता पार्टी करितिला। आउ एई कथारे प्रभावित होइकिरी डीजी काले कथाटा बहुत बड़ होइजिव गोटे आसिकी घोषणा कले जे निखोज शिशु मानंकु युद्धकालीन भित्तिरे गोटे टाइम फ्रेम भितरे खोजिकी पाइबे, केते निखोज शिशु को खोजिकी पाइले परी को केते न्याय देले आपण माने भल भाबरे जानंती। किंतु एबे जंके राज्य सरकार ए मामला रे कौनसी श्वेतपत्र भी प्रकाश कले नाही कि कौनसी दोषी को भी दंडित करी परनांती। महिलांक उपरे होउथुबा अत्याचार आक्रमण रे आजि जंके भी कौनसी जगार कौनसी गोटे महिला ना इतिश्री ना माधवीलता ना बेबिना कहीं भी न्याय ये पाइले ना, सबु कथा पुलिस पाखे जाकि अटकी रहा। पुलिस तदंत प्रक्रिया बहुत धीरे जाऊवा समय रे एवं पुलिस तदंत प्रक्रिया बहुत बाटबणा होता समय रे महिला मानू न्याय मिल पार पुलिस विभाग फोरेन्सिक्स एक्सपर्ट अच्छा कि नहांती मुपर, किंतु क्राइम सीन तांका जमी गोटे ड्रामार सीन से भली पुलिस व्यवहार करके भी सौम्य महापात्र एसीएफ कर मृत्युर मामला ताकु पुलिस तार टेर पाइलानी। घटना घटला से घरे आउ जने भी उपस्थित थिले आउ ता परे परे संगे संग पुलिस भी सेठी की आसिले, किंतु कौन तथ्य प्रमाण सेठी किए हजेला पुलिस भी न हजे थिवो बोली भी आमे कही परिबा नै। जो भली भावरे पुलिस रो भूमिका तदंत करिवारे कम आउ तदंतर तथ्य प्रमाण मिटेबारे बेसी रहुची एतरे पुलिस उपरे सबुठो बड़ आंगुटी निर्देश होउची एवं विराट प्रश्नवाची सृष्टि होउची। राज्यर गृहमंत्री खोद मुख्यमंत्री होउचंती गृहमंत्री एवं लंबा समय तक ए विभाग तंग हातरे रहिची, पुलिस प्रशासन डायरेक्टली तंका तत्वावधान रे निर्वाचन समय रे आमे देखुचे जे 550 पुलिस स्टेशन को केमिति से नियंत्रण करिकिरी निर्वाचन जितुचंती, सेतिकी कौशल जदि तदंत करिवारे देखांते सेतिकी कौशल जदि हत्याकारी मानंकु धरिवारे देखांते। परीर हत्या मामलें 8 मास लगिगला पुलिस फलिले भी ना, जब जाके परीर बापा माँ आसिकी विधानसभा आगे आत्माहुति उद्यम न कले सेबे जाके पुलिस तरफ कौन पदक्षेप नथिला। तेणु पुलिस जो भूमिका रहुची तथ्य प्रमाण नष्ट करिवारे एवं तदंत को बाटबणा करिवारे एवं अपराधी को फसी जीवा को बाट देखेबारे ये बहुत गुरुत्वर कथा बहुत संगीन कथा। कोरोना समय रे पूरा देश जाक महिला विरोधी अत्याचार महिला विरोधी अपराध कमी बेले केवल ओडिशा ही गोटे राज्य जोटी 10% महिला विरोधी अपराध बढ़ला, या किए दायी काम नथिला लोके बाहर को कम जाऊथिले ता सत्वे भी महिला माने घरे रही किरी भी अत्याचार अपराधर शिकार होती। तेणु तो पुलिस अराजकता आउ पुलिस निष्क्रियता आउ कार्यानुष्ठान न नबा हेतु दृढ़ कार्यानुष्ठान न हेबा हेतु
एटी अपराधींकर साहस बढ़ुची, अपराधींकर मनोबल बढ़ुची, जोथरे कि क्राइम मध्य बढ़ुची। साइबर क्राइम जदि आम देखिबा, महिला विरोधी साइबर क्राइम मध्य बहुत परिमाण रे बढ़ी। ओडिशा रे 76% पूर्व वर्ष तुलना रे बढ़ी साइबर क्राइम, एवं विभिन्न प्रकार फेक वीडियो करिबा, ये सब फेक प्रोफाइल करिकी महिला मानंकु अपमानित करिबा, ये सबुरे मध्य ओडिशा शीर्ष स्थान रे अछि। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्गर लोकंक महिलांक प्रति ओडिशा रे 60% बढ़ी अपराध, एवं सबुठु अधिका निजे मुख्यमंत्री को गृह जिला गंजाम रे। सर्वमोट 429 केस एससी एसटी एट्रोसिटी केस गंजाम जिल्लारु जनापड़ी। एवं जदि जिल्लावारी आम देखिबा, सर्वाधिक क्राइम गंजाम एवं ब्रह्मपुर अंचल रे होउची, आउ सर्वाधिक दादन मध्य से अंचलरु जाउचंती। तेणु गोटे पटे निजुक्ति देई पारु नाहंती, आउ गोटे पटे अपराध बढ़ुची, एवं पुलिस रो निष्क्रियता मध्य देखा मिलुची। अनेक समय रे पुलिस अजथा काम रे निजकु लिप्त करिकरी जोठी तदंत दरकार सेठी करू नाहंती। 5 दिन काल पुलिस कोभली भावरे गोटे स्विगी बॉय पछरे पड़िकी यात्रा कले, से कथा ओडिशावासी देखिछंती। अथच परिभलिया जघन्य कांड हो जाउची, पिहू भलिया जघन्य कांड हो जाउची, पुलिस ना तार टेर पाउची, ना ता उपरे पुलिस डीजी कौनसी मंतव्य दबा पाई कि मध्य बाहरुचंती। से जो हैदराबाद रु धरा पड़िला, हैदराबाद पुलिस तांकु धरिले, किंतु ओडिशा पुलिस तार श्रेय नवा पाई कि मैदान उपर को सांगे सांग डेई पड़िथिले, आमे देखिलु। परवर्ती काल रे जणा पड़िला जे हैदराबाद पुलिस ही तांकु धरिचंती, पुणी ओडिशा पुलिस मुह लुचिया पाई बाटो पाइलेनी। तेणु ओडिशा पुलिस तांकर निज काम जोटा आईन श्रृंखला मेंटेन करिवा, अपराधी को धरिवा, तदंत ठीक भावरे करिवा, या उपरे फोकस करंतु। जदि केवल वीआईपी प्रोटेक्शन रे रहिबे, नवीन निवास सामना रे केते प्लाटून पुलिस रहिबो तांकु जगी कि रहिबे, से महाशय त नवीन निवास रु बाहरिबेनी, तांकु जगिबा पई एबे ओडिशा जाको पुलिस सेही अंचल रे ही मुतायन हेकि रहिछंती। तर अपराधी को धरिबो किए? आज ओडिशा रे जो अभावनीय परिस्थिति देखिया को मिलुची, या पई जदि संपूर्ण किए दायी हेताए, ताले ओडिशा रा गृहमंत्री माननीय मुख्यमंत्री नवीन पटनायक महोदय एवं तांकर पुलिस विभाग। भुवनेश्वर राजधानी उपरे गोटे 15 वर्षर पिला ड्रेन रे पड़िकी भासिकी चली जाउची, या पई कि कहा मुंडरे खंडा पड़ू नाही, केही या पई उत्तरदायी हो नांती, मुख्यमंत्री या उपरे दुख प्रकाश भी करू नांती। काहीं ये घटना घटिला, या पई किए दायी, कौ माने प्रशासनिक अधिकारी अछंती जो मानंकर अवहेला जगु आज गोटे मूल्यवान जीवन गला? ये जो चरम अवहेला आम देखा पाचे ओडिशा रे, तार प्रतिफलन महिलांक उपरे आक्रमण अत्याचार बढ़ी बढ़ी जाउची। साइबर क्राइम हो, दुष्कर्म हो, गण दुष्कर्म हो, से पिला अपहरण हो, महिला का अपहरण हो, शिशु निर्यातना हो, एसिड अटैक हो, जौन निर्यातना हो, सबुरे एक नंबर रे ओडिशा रही, एक नंबर मुख्यमंत्री करो, ये हूँ एक नंबर कारनामा। तेणु यार आम घोर निंदा करचु, भर्सना करचु, महिलांकर न्याय पाई लंबा समय भारतीय जनता पार्टी लड़े करछि, एवं राजरास्ता को विभिन्न समय ओल्लैछु। परी कथा को आउ थरे दोहरौची, मास मास व्यापी आंदोलन भारतीय जनता पार्टी जारी रखिथिला, किंतु राज्य सरकार जेमती नाही रे तेल देकी बसछंती, आउ अपराधी को घंट गोड़ौछंती। जोठी जेते अपराधी जेते केस मु आपन कागरे कहिली, सबो सीधा सड़क बिजु जनता दलर लोक नहले बिजु जनता दलर छत्र छाय रे अछंती, जो माने सेई माने ही करूछंती, जहां फळरे तांका नारे केस खंडे भी होउनी, ऊपर चाप पडुछ ताकू खसेई दियो, किछि करो नाही। सौम्य महापात्र मामला भलिया किछि करो नाही, किछि हो नाही। तो ये अत्यंत निंदनीय, अत्यंत दुर्भाग्यजनक कथा, याको नेकिरी लंबा समय आगामी दिन रे आमे आंदोलन भी करिबु, किंतु मुख्यमंत्री को चेतै दबा को चाहुचु जे जो माँ को सम्मान ना रे आपण वोट पाउचंती, जो महिला सशक्तिकरण ना रे आपण निर्वाचन समय रे एसएचजी ग्रुप मानन को 10,000 15,000 टंका
जहाँ मूल्यवान भोट रे आपण गादी रे बसिचंती इज्जत तांकर महत तांकर सुरक्षा सम्मान पाई कि राज्य सरकार काम करिवे बोली आमे आशा करचु एवं दाबी मध्य करचु। देखंतु बिजु जनता दल सी गोटे तांकर गोटे नीति आदर्श नथिबा दल जदि बिजु जनता दल को आपण पचारिबे तांकर को आइडियोलॉजी कौन सी किछि कहि परिबेनी। तांकर आइडियोलॉजी गोटे क्षमता रे कस्बिन काले तांकर रहिबार अछि बाय हुक और बाय क्रूक केतेबेले पैसा बांटिबे काहा को प्रलोभित करिबे काहा को जेल रे पुरेबे काहार आर्म ट्विस्टिंग करिबे काहा को डरेबे काहा को धमकेबे काहार पदोन्नति करिबे काहा को पदच्युत करिबे एया तो तांकर काम आउ कोन। किंतु 22 वर्ष रहिला परे एबे निर्वाचन जितिबा न जितिबा बड़ कथा नुहे एबे तांक पई बड़ कथा होबा उचित जे 22 वर्ष रहिला परे लोकों को पई करिच कोन। आज आम रिपोर्ट पढ़ी शुणौचु 20 वर्ष भितर एत जघन्य अवस्था केबे बे ओडिसा रा महिला मानंकर नथिला ई जो सांघातिक अवस्था एबे हेछि महिला मानंकु गोटे नुआ क्राइम बाहरी महिला मानंकु दुष्कर्म करिवा उद्देश्य रे उल्लग्न करिवा 14 रे से क्राइमटा गोटे क्राइम हिसाब रे अपराध हिसाब रे इनक्लूड करागला आ 14 रो 20 भितर ओडिसा प्रत्येक वर्ष एक नंबर रे रहउछि कोन कहिबा ये कौ प्रकार माँ को सम्मान टिके मुख्यमंत्री यार उत्तर तो दियंतु ए सब को बंद करिया पई कि कौन पदक्षेप नहींचंती कौन पई कि पुलिस प्रशासन को जेते बेला आमे बारंबार पचारछु से माने गातरे कौन पई पस जाउचंती उत्तर रखु नांती कौन पई कि महिला को सुरक्षित रखिवा पई कि कौन कौन पदक्षेप नहींचंती। देखंतु तांको दल भितरे बहुत द्वंद्व तांको दल रे एबे नेता किए लोक जाणनांती तांकर 5 सचिव एबे नेता हवा को बाहर चंती सबु जिला बुलिकिरी तेणु तांक भितर जो अंतर्द्वंद्व अच्छी से अंतर्द्वंद को समाधान करिवा पई कि एटी सेटी से माने हाथ मारुचंती किंतु तांक दल रे केही लंबा समय रही परिवेनी एथि पई कि कारण कौनसी आइडियोलॉजी नाही ना से पार्टी रे कोथि पई कि से माने क्षमता रे अछंती तो से निजे जाणनांती लोक तांक से काही जोडी हेबे। देखंतु जो योजना केंद्र सरकार करूची केवल सेटा ही ठीक योजना आउ तांकु अनुकरण करी जोटा राज्य सरकार करूचंती विभिन्न समय रे विभिन्न प्रकार पैंतरा दौंती ये होची जेमती खबर कागज रे छापिले विजु स्वास्थ्य कल्याण योजना हिताधिकारी नुआपड़ार नुआपड़ार भाई आसिकी कहले जे मु कौनसी सुविधा पाइनी विजु स्वास्थ्य कल्याण योजना रे मोर ना मोर किडनी रोग होई ना मु राज्य सरकार 5 लाख टंका पाई तो ओडिशा सरकार को पाखरे दरमा दबा को पैसा नहीं सीए कौन करिवे योजना योजना करुची केंद्र सरकार को योजना को कॉपी करुची ओडिशा सरकार बहुत समय रे ए कॉपी कला बेलू को भी जदि सीधा सीधा कथा मानिकिरी आयुष्मान भारत एठी लागू करते बरम दिजन लोक उपकृत हुते जेहेतु ता नामकरण करिचंती तार फंडिंग मेकानिजम स्पष्ट करिनाहंती यांको पाखरे बकाया पैसा अच्छी बोली डाक्तरखाना माने तांको पेशेंट को ट्रीट करिया को नाराज विजु स्वास्थ्य कल्याण योजना रे खाली कार्ड बांटिला ता भीतर ना औषध थाए ना एमआरआई मशीन थाए केवल खंडे खंडे कार्ड ये जो निर्वाचनी पुशिंग कार्ड बोली आम आगु कहीलु आउ थे दोहरौची ओडिशा सरकार विजु स्वास्थ्य कल्याण योजनार स्मार्ट कार्ड केवल निर्वाचनी पुशिंग कार्ड